मैं हूँ एसी और मैं हूँ कूलर। मुझे पसंद करने वाले लाइक और सब्सक्राइब करो और मुझे पसंद करने वाले भी लाइक और सब्सक्राइब करो। मेरा जन्म 1902 में हुआ और मेरा जन्म 1951 में हुआ। मेरी स्टार्टिंग प्राइस है 15,000 रुपए और मैं तो 2,000 रुपए में आराम से मिल जाता हूँ। मैं तो बिना पानी के भी ठंडी हवा देता हूँ और मैं तो बिना पानी के गर्म हवा देता हूँ। मैं तो एक ही जगह दीवार पर रहता हूँ और मैं तो कभी भी इधर उधर किया जा सकता हूँ। तो आप बताओ कि आपके घर में एसी है या कूलर?